अस्सलामुअलैकुम जी। इस वक्त तुहानू डंगे शहर की कोई सूरत हाल दिखाने जी। बारिश तो बाद जो पानी इतने खड़ा है इंतजामिया ने बड़ी अच्छी जी तैयारी नाल पानी नू बड़ा जल्दी डंगे जो कर छड़िया है। इस वक्त हर कोई अपने सफ़र से रवान दवाए कारोबारी जिंदगी भी आगाज़ हो चुका है। इस वक्त हर कोई अपने कारोबार से जोड़ा उन्हें आगाज़ कर दिता है। तो सूरत हाल के नाल अच्छे सैन कैमरामैन अल्लाह वबरकातुहू। अल्लाह तो उम्मीद रखना तुम सारे ठीक हो दे। लो जी इस वक्त रात जी बारिश हुई है उसकी वजह तो नदी नाले तो यानी बहुत ज़्यादा है। तुहानू दस रहे नाल बहुत ज़्यादा पानी है हाई लैवल से टुर गया। लिहाजा सारे दोस्त अगे अपील है जितनी एहतियात करन होंदी है इतनी करो। देख सकते हो इस वक्त